देख सकते हैं गर्मी का सीजन है तो हम चिड़ियों के लिए पानी रखने जा रहे हैं छत के ऊपर। तो आप लोग भी ऐसा ही रखना। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, क्योंकि देख सकते हैं गर्मी बहुत तेज है तो हम लोग ऐसे ऐसे छत के ऊपर रख सकते हैं पानी, बिकॉज चिड़िया पिएंगे। नहीं इसमें डालो पानी। गाइस आप लोग मुझे कमेंट करना कि किन किन लोगों ने अपने घर में ऐसा किया है, और मेरे सब्सक्राइबर आप लोग ज़रूर करना। यहाँ पे पानी डालो।